الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. میری ماں اور بہنوں, میں آپ تمام کا 7 روزہ تربیتی کیمپ کے 4th day فورتھ ڈے آپ تمام کا اسلامی طریقے سے استقبال کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جس کے معنی ہیں آپ تمام پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی, رحمتیں اور برکتیں ہوں. سب سے پہلے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو دین کا علم سیکھنے کے لیے شیطان کے شکنجے سے نکال کر اللہ کی رحمت کی مجلس میں اللہ نے لا کے بٹھایا. اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے مجھ کو اور آپ کو اپنی زندگی گزارنے کا مکمل نمونہ, کمپلیٹ نمونہ, کمپلیٹ آئیڈیل اسلامی شریعت کے ذریعے مجھے اور آپ کو دے دیا. درود و سلام ہو ہمارے خاتم النبی امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جنہوں نے مجھ تک, آپ تک, تمام کی تمام انسانیت تک مکمل دین کو پہنچا دیا, مکمل دین کو پہنچا دیا. میری بہنوں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دین اسلام کے ذریعے مجھ کو اور آپ کو اپنی زندگی میں کیا کرنا ہے وہ بھی بتلا دیا اور کیا نہیں کرنا ہے وہ بھی بتلا دیا. کون سی چیزیں کرنے پر کیا ہوگا اور اللہ نے جو چیزیں کرنے کا حکم دیا اس کو نہیں کرنے پر کیا ہوگا, یہ بھی اللہ نے قرآن اور حدیث میں بتلا دیا. اور آج کا میرا جو عنوان ہے وہ عنوان آج کے ہمارے اس معاشرے میں, موجودہ دور کے معاشرے کے لیے اتنا اہم اور ضروری ہے, جس کی غفلت میں, جس کی برائی میں, جس کے گناہ کے دلدل میں ہر کوئی نظر آتے ہیں. ہر کوئی علم والا بھی نظر آتا ہے اور ایک بغیر علم والا بھی نظر آتا ہے. ہمارے اس معاشرے کا سلگتا ہوا موضوع ہے, وہ حساس ہے ایک دم, جو کہ پوری کی پوری برائیوں کی جڑ میں سمجھتی ہوں اس کو, بے پردگی. آج کا میرا عنوان ہے پردے کی اہمیت اور ہماری غفلت. جیسے ہی پردے کا نام سامنے آتا ہے نا, ہمارے چہرے اتر جاتے ہیں. ایسا لگتا ہے جیسے ہم پر کوئی بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے. پردے کا خیال بھی دماغ میں آتے ہی یہ خیال دوبارہ فوری آ جاتا ہے, پردہ وہ بھی ہم کرنا, پردہ تو ہماری آزادی کو چھیننے والا ہے, یہ خیال آتا ہے. پردہ ہماری ترقی کی رکاوٹ ہم سمجھتی ہے. پردہ کرنا ہمارے اوپر بہت بوجھ ہو گیا آج, بوجھ. میری بہنوں, میری مسلمان عورتوں,
अल्लाह सुबहाना ताला की बंदी हो, तुम जिस इस्लाम को फॉलो करती हो, जिस इस्लाम को अपना दीन कहती हो, कम से कम एक मर्तबा उठा के तो देखो कि उसने तुम्हारा मुकाम था क्या और दिया क्या। जमाने जाहिलियत अगर आप देखेंगी ना तो मालूम होगा हमारा मुकाम क्या था और जब इस्लाम आया तो उसने हमको क्या मुकाम दिया। आज अल्लाह के हुक्म पर अमल करना हमसे नहीं हो रहा ना, जब इस्लाम नहीं था ना तब औरतों का क्या हाल था सुनो। जमाने जाहिलियत, किसको कहते हैं जमाने जाहिलियत? वो दौर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने से पहले का था उसको कहते हैं जमाने जाहिलियत। आज पर्दा करना नहीं होता, अल्लाह के हुक्म पर अमल करना नहीं होता तो सुनो जमाने जाहिलियत में क्या मुकाम था औरतों का। जमाने जाहिलियत में औरत एक इस्तेमाल की चीज समझी जाती थी, यूज एंड थ्रो, इस्तेमाल करो और फेंक दो, खरीद और फरोख्त की चीज समझी जाती थी, दफन कर दी जाती थी, जिंदा दफन कर दी जाती थी, जीने का भी हक नहीं था उसको, जीने का भी। मेरी बहनों आप इस्लाम के अलावा जितने मजाहिब का मुताला करेंगी ना सब में आपको सिवाय इस्लाम को छोड़कर कोई मजहब आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें उसने औरत को इज्जत दी, मुकाम दिया, उतने हुकूक जितने के इस्लाम ने उसको दिया। कि कोई भी मजहब आप उठा के देख लीजिए, कोई भी मजहब, दुनिया की जो चार मशहूर मजाहिब है ना उसके बारे में मैं आपको बतलाती हूं, इसके अलावा जो मजाहिब है वो तो छोड़ ही दीजिए। दुनिया का एक मशहूर मजहब जुडाइज्म, यहूदियत, यहूदी, अगर आप इसका मुताला करेंगे ना तो आपको मालूम होगा कि उसमें औरत का क्या मुकाम है। यहूदियों की जो किताब है ओल्ड टेस्टामेंट जिसको कहते हैं, बाइबल में न्यू टेस्टामेंट एंड ओल्ड टेस्टामेंट दो उसके हिस्से हैं, पुराना अहदनामा नया अहदनामा। पुराने अहदनामे में यह बात लिखी हुई है कि अगर तुम नजात पाना चाहते हो तो औरत से अपने आप को बचा लो, औरत से हमेशा के लिए दूर रहो। कामयाबी चाहते हो औरत से दूर रहो। ईसाइयत, क्रिश्चियनिटी, अगर आप क्रिश्चियनिटी का मुताला करेंगे ना तो उसमें औरत को गंदगी कहा गया, गंदगी, पूरी की पूरी गंदगी औरत के पास, नापाक सिर्फ औरत रहती। ये तसव्वुर है यहूदी क्रिश्चियनिटी में। हिंदुइज्म, हिंदू धर्म में औरत को बुराई की जड़ कहा जाता है, बुराई की जड़, यहां तक कि उसकी वफादारी तब तक साबित नहीं होती थी जब तक कि उसका शौहर मर गया और इसको जला दिया ना गया। कानून था, बाज़ाब्ता ये कानून, शौहर का इंतकाल हो गया तो बीवी को जिंदा जला दिया जाता था, जिसको सती की रस्म कहा जाता था, सती की रस्म। ये मुकाम था औरत का। लेकिन जब इस्लाम आया ना मेरी बहनों, औरत के मुकाम को, उसकी इज्जत को इतना बढ़ा दिया, वल्लाह अल्लाह की कसम कयामत तक कोई मजहब उसको वो मुकाम नहीं दे सकता, कयामत तक नहीं दे सकता। जानती है कितना मुकाम बुलंद किया इस्लाम ने, जहां इस्लाम ने औरत को मां बनाया ना, मां, औलाद के लिए खिदमत करने पर उसके कदमों में जन्नत लाके डाल दिया, जन्नत। जहां बेटी बनाया ना इस्लाम ने औरत को, वो बेटी को बाप के जन्नत में जाने का जरिया बना दिया अल्लाह ने। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस, अगर कोई बाप अपनी दो बेटियों की परवरिश करता है, उनकी तालीम और तरबियत का इंतजाम करता है, उनका अच्छी जगह निकाह करता है, तो अल्लाह के नबी ने कहा वो बाप और मैं जन्नत में ऐसे होंगे, ऐसे, ये दो उंगलियां जिस तरीके से खरीब है ना इस तरह। जहां औरत को इस्लाम ने बहन बनाया, भाई के लिए जन्नत का जरिया बना दिया। कोई भाई अगर अपनी दो बहनों की परवरिश करता है, तालीम और तरबियत का इंतजाम करता है,
उनकी सही और मुनासिब जगह उनका रिश्ता तय करता है, निकाह करा देता है, तो अल्लाह के नबी ने इस भाई के लिए भी बशारा दी कि वो भाई और मैं ऐसे होंगे। और जहां इस्लाम ने औरत को बीवी बनाया ना, अल्लाहु अकबर, इतना बुलंद मुकाम अता किया कि मर्द की गवाही बना दिया, अच्छे होने की गवाही औरत को बना दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस कि मर्द की गवाही, मर्द अच्छा है इस बात की गवाही कौन देगी? बीवी देगी, बीवी। अल्लाह ने इतना बुलंद मकाम अता किया ना। लेकिन आज हम हमारे वो मुकाम को भूल गई हम। आज के माहौल और माशरे को देखो तो ऐसा लगता है जैसे वो समाने जाहिलियत फिर से वापस आ गया, फिर से वो गुनाह आ गए, फिर से वही जिनाकारियां, वही बेपर्दगी, वही बुराइयां, वही गुनाह। जमाने जाहिलियत से निकालकर, वो जाहिलियत के अंधेरों से निकालकर औरत को इस्लाम ने इज्जतों की मुकाम के उजाले में लाया, और हम वापस वही अंधेरे में जाना चाहती है आज। मेरी बहनों, याद रखना मेरी इस बात को, जिस तरीके से मैं और आप आज नमाज पढ़ना जरूरी समझती है ना, समझती नहीं, रोजा रखना, हज करना, अरे वो तो जरूरी है, वो नहीं करे तो कैसा, जिंदगी में एक बार तो भी करना नहीं, पर्दा करना, करे तो भी चलता, नहीं करे तो भी चलता। जिस तरह अल्लाह का हुक्म नमाज के लिए है, रोजे के लिए है, हज के लिए है, वैसे ही पर्दे का भी हुक्म है, याद रखो। पर्दा मेरी और आपकी ढाल है, ढाल, बुराइयों से बचने का। ढाल किसको कहते हैं मालूम है? रुकावट, आपके और बुराइयों के बीच में रुकावट है। आप जिनाकार है या आप ईमान वाली है, उसके बीच का एक रुकावट ये पर्दा है। आप बदकार है या मुसलमान औरत है, अच्छी औरत है, उसके बीच की बताने वाली चीज ये पर्दा है। लेकिन हमको आज अल्लाह का हुक्म याद नहीं है पर्दे के बारे में। हम समझती है पर्दे का हुक्म अल्लाह ने दिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिए होंगे। अफसोस, अफसोस, हम कभी कुरान खोल के पढ़ती नहीं, तो हमको मालूम कैसे होगा? मेरी बहनों, कुरान उठाओ, अल्लाह का हुक्म है, वाज़े हुक्म है, खुला हुक्म है अल्लाह का। क्या हुक्म है सुनो, अल्लाह सुभान व तआला कुरान मजीद में सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 की आयत नंबर 59, आयत नंबर 59, अल्लाह पर्दे का हुक्म देता है। क्या कहते हैं अल्लाह सुभान व तआला? या अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल लि अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना ज़ालिका अदना अन युरफ़ना फला युज़ैन। मेरी बहनों, अल्लाह सुभान व तआला इस बात का हुक्म देते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं सबसे पहले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए नबी कह दीजिए, कुल कह दीजिए, अज़वाज का आपकी बीवियों से कह दीजिए, वह बनाती का आपकी बेटियों से कह दीजिए, वन्निसाइल मोमिनीन, और तमाम की तमाम मोमिन औरतों से कहिए, युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना, वो अपने ऊपर चादरों को लटका ले, जिलबाब को लटका ले, ज़ालिका अदना युरफ़ना फला युज़ैन, ताकि वो पहचानी जाए और सताई ना जाए। पर्दे का हुक्म कौन दिया बोलो? अब
कौन दिए, किसको दिए सबसे पहले? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोल रहे हैं, आपकी बीवियों को कहो पाक दामन इस दुनिया में सबसे ज्यादा अगर कोई है तो नबी की बीवियां हैं। अपने आप को पाक दामन समझने वाली सुनो, नबी की बीवियों से बढ़कर क्या तुम पाक दामन बन सकती हो? पहला हुक्म आया उनकी बीवियों के लिए, अपनी बीवियों से कहो, अपनी बेटियों से कहो अल्लाह अकबर। फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा जैसी बेटी, जन्नत की सरदार औरतों की, बेटियों से कहो वनिसाइल मोमिनीन, तमाम की तमाम मोमिन औरतों से कहो क्या करें, जिलबाब को लटका ले, पर्दा करे, अपने पूरे सत्र को ढांक ले। अल्लाह का हुक्म है। और आज देखो हमारी गफलत क्या है, आज अल्लाह के हुक्म पर सही अमल नहीं करने की वजह से मेरी बहनों हमारी इज्जतें महफूज नहीं है, याद रखना। मां की इज्जत महफूज नहीं है, बेटी की इज्जत महफूज नहीं है, बहन की इज्जत महफूज नहीं है, बीवी की इज्जत महफूज नहीं है। बेटी की इज्जत पे हाथ डालने वाला कोई और नहीं है, उसका बाप है बाप। बहन की इज्जत पे हाथ डालने वाला कोई और नहीं, उसका भाई है आज। बीवी की इज्जत पे हाथ डालने वाला कोई और नहीं, उसका देवर या उसका जेठ या उसके उसके शौहर का दोस्त है। मां की इज्जत पे हाथ डालने वाला आज एक बेटा है, बेटे की इज्जत पे हाथ डालने वाली आज एक मां है। ट्यूशन के नाम पर मासूम लड़कियों की इज्जतों से खेलने वाले कोई और नहीं, उसका ट्यूशन का टीचर है, याद रखना। आज हम महफूज नहीं है अल्लाह के हुक्म पर अमल नहीं करने की वजह से। पर्दे को लेकर जो ख्यालात है ना हमारे मोशरे में, दौड़ाइए कभी अपने दिमाग को, मालूम होगा कि कैसे कैसे ख्यालात रखते हैं लोग। मेरी बहनों, मैं आज आप तमाम के दरमियान चार किस्म की औरतें बताऊंगी हमारे माहौल और मोशरे में पाई जाने वाली। मैं और आप भी चारों में से कोई एक होंगी आज इंशाल्लाह। आप अपने आप को ढूंढना, ये चारों में से मैं कहां हूं, कौन सी किस्म की औरतों में मेरा नंबर आता है, लिस्ट में मेरा नाम है। चार किस्म की औरतें आज हमारे माहौल और मोशरे में देखी जाती, चार किस्म। सबसे पहली किस्म की औरतें जो हमारे माहौल और मोशरे में नजर आती है वो है हाई एजुकेटेड, हाई फाई रहने वाली, आला तालीमी याफ्ता। कौन आते हैं इसके अंदर? टीचर्स, लेक्चरर्स, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, जॉब करने वाली तमाम की तमाम लड़कियां, तमाम के तमाम गवर्नमेंट सर्वेंट्स औरतें। इनकी सोच क्या है मालूम? हाई स्टेटस वाली, जो अपने आप को समझती है ना वो। पर्दे के बारे में इनका ख्याल है पर्दा पुराने जमाने की सोच है, पर्दा वो पुराने ख्यालात की सोच है, पर्दा नौकरी, पर्दा नौकरी में तरक्की में रुकावट है, पर्दा वो भी हम जॉब करने वाली डॉक्टर टीचर ऐसा उसको बोलते हैं अल्लाह अकबर। डॉक्टर और हम पर्दा करें, बुर्का पहने, जैसे जैसे कि मिसाल मैं आपको दूं, गरम आइसक्रीम हो सकता, कभी गरम आइसक्रीम हो सकता वैसा बोलते। इंजीनियर और पर्दा, डॉक्टर और पर्दा,
लेक्चरर है हम, पर्दा, ये लोग पर्दा क्या समझती है, इनकी सोच क्या है? पर्दे का मतलब है, वो समझती है जिस्म को ढाकना, अच्छे से अच्छे एक से एक डिजाइन के ड्रेस पहनना, अच्छी से अच्छी ड्रेसिंग करना, अच्छे से अच्छा लिबास पहनना, और वो ड्रेस के साथ एक छोटी चिप्पी ओढ़नी आती ना, छोटी, उसको साइड में डाल लेके बाहर निकलना बेहयाई के साथ, और इसको ये अपनी शान समझती, शान, हाई स्टेटस वाले हम, एजुकेटेड है हम। अफसोस है इनकी सोचों पर, उनके इस तरह बेपर्दा होने की वजह से ना जाने कितने नौजवानों के दिमाग गंदे हो रहे हैं, ना जाने कितने लोग जिना के करीब जा रहे हैं। मेरी बहनों, अल्लाह आपको डॉक्टर बनने से नहीं रोका, इस्लाम आपको नहीं रोकता, इंजीनियर बनने से नहीं रोकता, आप हर मैदान में जा सकती है जिसका इस्लाम ने हुक्म दिया, मुकम्मल पर्दे के साथ, पर्दा छोड़ के नहीं। अब ये जो फिक्र आ गई ना आज के माहौल और मौशरे में, पर्दा, वो भी हम पर्दा करेंगे डॉक्टर बन के तो पेशेंट कैसे आएंगे, पैसा कैसा कमाएंगे? पैसा कमाने और जमाने में बेपर्दे की गफलत में इतना अंधे धुन हो गए, इतने अंधे हो गए कि खबर में पहुंच जाते, लेकिन फिर भी पर्दे के हुक्म पर अमल नहीं करते। डॉक्टर क्यों बनना है जी? पैसे कमाने के लिए ना, यही होता है ना, सोच तो यही होती है, जॉब करना है, पैसा कमाना है। ये पैसे कमाने की सोच, एक पैसा कमाने की फिक्र जो लगी हुई है, ये खबर तक पहुंचा देती है, लेकिन उसके बावजूद भी आज हमारी मुसलमान माओं और बहनों को पर्दा याद नहीं आता। उसी चीज को अल्लाह सुबहान व तआला कुरान मजीद में सूरतुत तकासुर सूरा नंबर 102 में अल्लाह कहते हैं, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, माल की मोहब्बत में इतना तुम गफलत में पड़ गए कि गोया तुम कब्र तक जा पहुंचे। और ये सोच क्यों आई मालूम है? ये सोच आई वेस्टर्न से, मगरिब से आई, ये सोच मगरिब से। वेस्टर्न वो लोग पर्दा नहीं करते, यूरोप में रहने वाले, स्पेन में रहने वाले, तो हम कहीं को पर्दा करना? वहां से निकला सबसे पहला नारा आजादी निस्वा का, यूरोप से निकला, यूरोप से। आपको मालूम है आज हम हमारे बुरखे को निकाल के फेंकने पर उतावली है, उनकी तरह बेपर्दा होने के लिए तैयार है। सुनो, वहां पर औरतों का क्या मुकाम है? अगर मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं ना औरत के वहां के मुकाम के बारे में, तो वहां पर वेस्टर्न में, यूरोप में, मगरबी तहजीब में औरत को एक जलती हुई सिगरेट समझा जाता है, जलती हुई सिगरेट। जब तक वो मुंह में रहेगी, जलती रहेगी, मजा लेते रहेंगे, लेते रहेंगे, लेते रहेंगे। जैसे वो बुझ जाएगी ना, जूते के नीचे डाल के मसल देंगे उसको। बात समझ में आई? जब तक नौजवान रहेगी, अपना जिस्म दिखाती रहेगी, वो गैर, वो मर्द, जानी मर्द, गंदे मर्द उसके जिस्म से फायदा उठाते रहेंगे, उठाते रहेंगे, उठाते रहेंगे, वो मजे लूटते रहेंगे, लूटते रहेंगे, लूटते रहेंगे। और जब वो बूढ़ी हो जाएगी ना, उठा के ओल्ड एज होम में डाल देंगे। ओल्ड एज होम का तस्वुर कहां से आया? वही वेस्ट से आया, मगरिब से आया, यूरोप से आया, क्योंकि वहां पर मां बाप बच्चों का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। पूरी जिंदगी उन्हें कई मर्दों के साथ गुजार देती, अब उसके बाद लास्ट में
اس کے جو بچے رہتے وہ اس کام میں لگ جاتے جس کو معلوم نہیں کہ اس کا باپ کون ہے, اور وہ بڑھاپے کی حالت میں اولڈ ایج ہوم میں پڑی ہوئی رہتی, کوئی خدمت اس کی نہیں کرتے وہاں کے. وہ عورتوں کا کلچر آج ہم اپنا رہی ہے, اللہ اکبر, مسلمان عورتیں اپنا رہی ہے. برقع اگر اتارنے کی اجازت دی جائے تو سب نکال دے, ویسا ہو گیا آج ہمارا حال. ڈرو اللہ کی ذات سے میری بہنوں, اللہ کی ذات سے ڈرو. کیا تم چاہتی ہو تمہارا بھی مقام ویسے ہو جیسا ان کا ہے آج؟ اسلام میں نے تم کو اتنا بلند مقام دیا, بڑھاپے میں اگر تمہاری اولاد تم کو اوف بھی کہہ دے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ اس نے اپنی جنت اپنے ہاتھ سے گوا دی. بڑھاپے میں تم کو اللہ نے اتنا مقام دیا اسلام میں, اور جوانی کی حالت, جوانی کی زندگی پوری بے پردگی میں کیا منہ لے کے جائے گی پھر ہم اللہ کے پاس؟ پردہ وردہ یہ پرانی چیزیں ہیں, ہے نا, یہ سمجھتی ہم, وہ پہلے زمانے کی بات تھی, پہلے گناہ بہت تھے, اب کے لوگ اچھے ہیں. پہلے کے لوگ ہم تو خراب تھے, اب کے دودھ کے دھلے ہوئے بن گئے. نہیں, اللہ رحم کرے, اللہ رحم کرے. آگے بتاؤں گی میری بہنوں, آپ کو بتاؤں گی یہ بے پردگی کے نقصانات کیا ہے. مجھ کو اور آپ کو جیسا پردہ کرنا ہے ویسا نہیں کرنے کی جو نقصانات ہم بھگت رہے ہیں آج, جو نقصان اٹھا رہے ہیں آج, بتاؤں گی آگے آپ کو انشاءاللہ. صحیح پردہ کیا کیسے کرنا ہے وہ بھی بتاؤں گی انشاءاللہ, کس سے کرنا کس سے نہیں کرنا وہ بھی بتاؤں گی قرآن اور حدیث کی روشنی میں. میری طرف سے نہیں, میرے باپ دادا کی طرف سے نہیں, اللہ اور اس کے رسول کے طریقے سے انشاءاللہ. تو یہ پہلی قسم کے سوچ کے لوگ جو یہ سوچتے کہ پردہ ضروری نہیں ہے, پردہ کرے ویلیو ختم ہو جاتی کتے, عزت چلے جاتی کتے. ان کو سوچنا چاہیے وہ ویسٹرن کی عورتیں جو اسلام قبول کر رہی ہے, نیو مسلم جس کو کہتے ہیں, وہ آج اسپین میں ہر چورستے پر, ہر کارنر پر جب وہ برقع پہن رہی ہے تو فائن پے کر رہی ہے آج, فائن. برقع بینڈ ہے وہاں پر, برقع نہیں پہن سکتے, اور اگر کوئی برقع پہنتی ہے تو ہر چوک پر کیا کرنا پڑے گا, اس کو فائن پے کرنا پڑے گا. اگر ہمارے پاس ویسا ہوا, اللہ نہ کرے, فائن دینا, اس سے بہتر ہے برقع نکال دینا. ہم یہ سوچتی ہے آج, سوچو, دماغ کو لگاؤ, اپنے آپ کو ایجوکیٹڈ سمجھتی ہو نا, علم کی عقل کے گھوڑے ذرا دوڑاؤ. وہ کیوں آج فائن پے کر رہی ہے جی, سوچو, کیونکہ انہوں نے برقعے کو جب نہیں پہنتی تھی نا تو وہ بے عزتی برداشت کر لی, اور جب برقع پہنا تو جو عزت ملی نا اس کو دوبارہ گنوانا نہیں چاہتی وہ. ہمارے ڈاکٹرز, لیکچررز, ٹیچرز, میری اپیل ہے ان سے کہ وہ برقعے کو یہ اس سوچ کے, اس نظریے کے نہ رکھیں, یہ سوچ مت رکھو کہ برقع ضروری نہیں ہے, یہ سوچ مت رکھو. اللہ کے لیے, اللہ کے پاس جواب دینے کے لیے تیار رہو. اللہ نے حکم دیا مجھ کو اور آپ کو, ہم سب کو حکم دیا. یہ پہلی قسم کے لوگ تھے میری بہنوں. دوسری قسم کے لوگ, دوسری قسم کی ہماری عورتیں کون, جس کو معلوم ہے اللہ کا حکم ہے پردہ کرنا ہے, معلوم ہے, نہیں معلوم ہے ایسی بات نہیں ہے, معلوم ہے پردہ کرنا ہے, لیکن وہ یہ کہتی ہے پردہ معلوم ہے جی اللہ کا حکم ہے کرنا, بلکہ لیکن اگر ہم پردہ کریں نا, وہ بھی ہمارے چچیرے بھائیوں سے, تائرے بھائیوں سے, خلیرے بھائیوں سے, ممیرے بھائیوں سے, آنے جانے والے لوگوں سے, پردہ اگر کریں گے تو رشتے داریاں ٹوٹ جائے گی, رشتے ختم ہو جائیں گے. بچپن سے لے کے ابھی تک ہم ساتھ میں ہیں, بچپن میں کھیل لیے تو ہم ساتھ میں, اسی لیے ہم پردہ نہیں کرتے. یہ ہے بولنے والی آج کی ہماری مائیں. دوسری قسم کی کون, معلوم ہے پردے کا حکم ہے,
लेकिन अपने रिश्ते ना टूटे, लोग नाराज ना हो, मामू नाराज हो जाते हैं उनके बेटे से पर्दा करे तो, ताया नाराज हो जाते हैं उनके बच्चों से पर्दा करे तो, चिच्चा नाराज हो जाते हैं उनके बेटे से पर्दा करे तो, अपने आप को क्या तुम मुसलमान भी कहती हो सोच लेना, मुसलमान भी बाकी हो तुम? तुम्हारे चिच्चा नाराज हो गए तो तुम्हारी को परवाह है? ताया नाराज हो गए परवाह है? अल्लाह नाराज हो गया इस बात की परवाह नहीं है तुमको? अल्लाह उसकी रजा जिसके बगैर तुम इस दुनिया और आखिरत में कभी कामयाब नहीं हो सकती, वो नाराज हो जाएगा, उसकी परवाह नहीं है, तो तुम कैसी मुसलमान औरत हो? तुम मुसलमान भी हो? याद रखना मेरी बहनों, मखलूक की इताअत में, मखलूक यानी लोगों की को खुश करने के लिए आप अल्लाह को नाराज नहीं कर सकती। अगर आप मुसलमान औरत है, अल्लाह को राजी करने के लिए आप लोगों को नाराज कर सकती है। लोग नाराज हो गए कोई परवाह नहीं, अल्लाह नाराज हो गया ये बहुत अहम बात है एक मुसलमान औरत के लिए, एक मोमिना औरत के लिए। एक मोमिना औरत कभी यह बर्दाश्त नहीं कर सकती कि उसका रब उससे नाराज हो। याद रखना, आप मुझे सोच के ये बात बोलो, क्या रिश्तेदारियां जो आज हम कहती है रिश्तेदारियां टूट जाएगी, मेरे और आपके जो सहाबियात है उनसे ज्यादा हम रिश्ते नातों को निभाने वाली है? जी है, जवाब दीजिए, हमारी सहाबियात से बढ़कर? हमारी सहाबिया जब पर्दे में रहकर पूरे रिश्तेदारियों को निभा सकती है तो आज मैं और आप क्यों नहीं निभा सकते? बोलो, हमने बहाना बना लिया, ये बहाना अपने आप को मुकम्मल तौर पर नंगा करने का बहाना बना लिया आज हमने। बड़े सख्त है मेरी बहनों मेरी अल्फाज, मगर जो लोग कर रहे हैं उनको जब शर्म नहीं आती तो मुझे बोलने में बिल्कुल नहीं शर्मना चाहिए। याद रखना, ये दूसरी कसम की औरतें, तीसरी कसम की औरतें, ये बड़ी अहम है और ज्यादा है मेरे और आपके माहौल और माशरे में। ये कौन सी है मालूम है? ये औरतें वो है जिसको अल्लाह का हुक्म मालूम है, पर्दा भी करती है लेकिन अपनी मर्जी के मुताबिक करती है, जैसा दिल चाहता ना वैसा पर्दा करती है। अब आप सोच रहे होंगे ऐसी भी औरतें होती है क्या? मेरी बहनों, इसकी लाइफ एग्जाम्पल ले लेंगे हम आज। आप सिर्फ एक नजर अपने बुरखों की तरफ दौड़ाइए और मुझे बताइए, क्या ये बुरखा ये पर्दा वैसे ही है जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया? अल्लाह का हुक्म है मालूम है, पर्दा भी करती है लेकिन अपनी मर्जी के मुताबिक, दिल जैसा चाहता है वैसा वो बुरखा पहनती है। और आज ये ख्वातीन हमारे माहौल और माशरे में ज्यादा है। आज देखिए अपने बुरखों को, देखिए एक बार स्टोन वाले बुरखे, पुराना मॉडल था ना स्टोन वाला, अब मोती वाले बुरखे आ गए, नहीं नया मॉडल, लेस वाले बुरखे, कट्टा वाले बुरखे, गरारा आस्तीन वाले बुरखे, कलर कलर के बुरखे, अल्लाह रहम करे, अल्लाह अकबर। बुरखे को आज हमने एक फैशन बना लिया, फैशन। मेरी बहनों, आज हमारी मुसलमान माओ और बहनों की क्या ख्वाहिश है मालूम है? उनका बुरका ऐसा रहना कि किसी और के पास वैसा नहीं रहना। दुकान वाले को जाके क्या बोलते, अंकल वन पीस होना, कहते इनको वन पीस दो, ऐसा एक ही पीस आना हो आपके पास,
दूसरों के पास नहीं रहना वैसा बुरखा। अल्लाह रहम करे, अल्लाह अकबर। याद रखो मेरी बहनों, जितने कलर के बुरखे, कलर बुरखा ब्लैक कलर की ओढ़नी, कहां से लाई ये पर्दे का सिस्टम, ये निजाम? आपको मालूम भी है, कभी सोचा है ये बुरखे पर डिजाइन क्यों होते हैं? मेरी बहनों आपको मालूम है ये बुरखे पर डिजाइन का मतलब है आप गैर मर्द को दावत दे रही है जिना की, गैर मर्द को पुकार रही है कि वो आए आपकी शर्मगाहों पर हमला करे, यही मतलब है उसका। कैसे मालूम है? हम बुरखा कब पहनती है? बाहर जब जाए तभी ना, तभी पहनती है ना। बाहर पूरे कौन होते हैं बोलिए मुझे, कौन जवाब दीजिए मुझे आज? मर्द होते हैं ना, पूरे मर्द होते हैं ना। अल्लाह कुरान में क्या बोल रहे मालूम? वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, सूरे नूर सूरह नंबर 24 की आयत नंबर पढ़ लेते जाइए, 27 से पूरी पढ़ लेते जाइए, 27, 28, 29, 30, 31 पूरी पर्दे पर नासिल हुई आयत है। अल्लाह कहता है तुम अपनी जीनत को जाहिर मत करो गैर महरम के सामने। अब मुझे बताओ नए नए अलग अलग बुरखे पहनने का मकसद क्या होता, बोलो मुझे। लोग तारीफ करें, इनो अलग मॉडल नजर आए, नहीं सबसे अलग दिखना, हम समथिंग डिफरेंट कहते, समथिंग डिफरेंट कही कू। वो जो गैर महरम है ना, जानी मर्द, बाहर फिरने वाले जो अल्लाह के हुक्म पर अमल नहीं करते, वो इनको देखना, देख के तारीफ करना, वाह क्या मॉडल आया जी, मेरी बीवी को मैं वैसे लाके पिना के फिरा तू। अल्लाह बोल रहा जीनत को जाहिर मत करो सिवाय अपने महरम के। अब मुझे बताओ स्टोन कई को है जी उसके ऊपर, मोती कई को है, साइड से खुलने कई को है, गरारा आस्तीना कई को है? लोग हमारी तरफ देखे इसका मकसद ये है, वो मर्द आपकी तरफ नजर डाले। अल्लाह रहम करे, हमारी नौजवान लड़कियां अगर आप सिर्फ एक कॉलेज में जाइए, एक कॉलेज में चैलेंज के साथ बोल रही हूं, मैं चैलेंज कर रही हूं आप सबको, ये एक कॉलेज में जाइए, एक क्लास में जाइए, अगर उसमें 100 लड़कियां हैं ना तो 100 किस्म के बुरखे आपको मिलेंगे, 100 किस्म के बुरखे। और वो हमारी नौजवान लड़कियां जो आज बुरखे को अपना फैशन जो बना चुकी है ना, जब वो अपने कॉलेज के बाहर खड़ी होती है तो ये गंदी सोच के आवारा मर्द उनको जब देखते हैं ना, तो याद रखो क्या होता है। अब पहले दूर से देख के बोलते क्या, बा क्या मॉडल दिख रही रहे इन्हें, दूर से दिखता पहले उन्हें, उसके बाद पीछे आता उन्हें, उसके बाद बाजू आता उन्हें, उसके बाद बेडरूम में लेके जाता उन्हें। शुरुआत कहां से हुई? उन्हें आया पहले आपके पास, आप दिए उसको दावत। सोचो सोचो, अपने दिमाग को लगाओ, कहां है हम आज, कैसी गफलत में है आज हम? अल्लाह का हुक्म था और हम क्या कर रहे हैं, हम अपने आप को मुसलमान बोल रही, मुसलमान कैसा कबूल होगा जब फिर हमारा ये ईमान, कैसा अल्लाह कबूल करेंगे इस ईमान को? बुरखा कलर कलर के नए नए डिजाइन, अल्लाह रहम करे। और जब पहन रही है तो वो डिजाइन के बुरखा तो है। और अल्लाह जब कुरान में सूरह नूर में अल्लाह जब हुक्म देता है कि तुम अपने सीनों पे ओढ़निया डाला करो,
और हमारा फैशन क्या हो गया आज? सीनों से ओढ़निया उठा लो, यही है ना? सुनने में शर्म आ रही है ना हमको? अपनी बेटी को बाजार में साथ में लेके जाते वक्त शर्म नहीं आई? वो हमारी माओ को ओढ़नी कितनी हो गई आज, देखो आप। मैं कोई ऐसी बात नहीं बोल रही जो नहीं हो रही। ओढ़नी इतनी ऊपर चली गई, सीना तो दूर की बात है, गल्ला भी नजर आ रहा आज उन्हें, कितनी गोरी है, क्या पहनी, उसके अंदर चेन डाल रहे अभी वो दिखना। बल्कि आपको मालूम है अल्लाह ताला जो सीनों पर ओढ़नियां डालने का हुक्म दिए ना, वो महरम के सामने बोले, सिवाय शौहर को छोड़ के जितने महरम है ना, तुम्हारा बाप, तुम्हारा भाई, तुम्हारा बेटा, तुम्हारे भांजे भतीजे जो है ना, उनके सामने तुम ओढ़नियां डाला करो अपने सीनों पे, बोले अल्लाह ताला। यहां क्या कर रहे, किसको बता रहे सीने? गैर मर्द को। कितनी शर्म की बात है, अल्लाह अकबर। गैर महरम को बता रहे, गैर महरम, आवारा किस्म के मर्दों को बता रहे हमारे सीने आज। और पीछे से बाल पूरे खुले नहीं, बोलो ये चीज है नहीं है हमारे माहौल और मोशरे में? कौन दिए तुम्हारे कोई हक? मुसलमान हो तुम? अगर मुसलमान हो तो अल्लाह के हुक्म पर अमल करो जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया। बालों को पीछे डाल के इनका मकसद क्या है? ओढ़नियां छोटी, फेस कवर तो अब हराश नहीं, वो एक अलग मसला है, चेहरे का पर्दा नहीं। आगे आती हूं मैं उसके अंदर, चेहरे का पर्दा है कि नहीं है? अब आधे चेहरे का पर्दा नहीं है बल्कि निकला मालूम। क्या छुपाना है जी? खाली नाक को छुपाना है, मुंह को छुपाना है। कैसा छुपाना है? ओढ़नी से। क्या दिखना? पहचानी दिखी तो क्या होता है जी, हमारा चेहरा तो छुप जा रहा ना, नाक तो छुप जा रही, मुंह तो छुप जा रहा। कहां से लाई है? मुसलमान हो तुम? अपने आप को मुसलमान कहती हो तो अल्लाह जैसा ने हुक्म दिया ना वैसा करो। मर्जी गई जहन्नम में, दिल बोला गई जहन्नम में। थोड़े ऐसे जो बिल्कुल चेहरे का पर्दा ही नहीं करते, थोड़े ऐसे जो आधे चेहरे का पर्दा करते। देखो हमारी मुसलमान माओ को बाजार में कभी इतना, अब तो स्टाइल निकला ना, ऐसा क्रॉस ओढ़नी बनना कहते, खाली नाक की खाली नोक पे रहना कहते उन्हें, नोक पे। कोई भी अगर जर्रा यूं धक्का दे दिए ना, वो भी निकल जाता फिर। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। अल्लाह जो हुक्म देता है उस पर अमल नहीं करती, अपनी मनमानी करती है आज हम, मनमानी। ये डिजाइन के जितने बुरखे हैं ना मेरी बहनों, बदलो अपने बुरखों को। ये बुरखों की वजह से आप दावत दे रही है मर्द को। आप मुझे बोलो, एक नया फैशन का बुरखा पहन के एक लड़की जा रही और दूसरा सादा सीधा बुरखा पहन के एक लड़की जा रही, मर्द किसको देखते? जवाब दो, कई को? अरे इन्हें ओल्ड मॉडल दिख रही रे, नक्को उसको लगाओ भी नक्को, इन्हें दिख रही देख नया मॉडल। जिना की तरफ आप दावत दे रही है। मौशरा इसीलिए खराब नहीं हो रहा कि मर्द उठा रहे हैं आपके ऊपर नजरें, मौशरा इसीलिए भी खराब हो रहा कि आप मौका दे रही हो उनको नजरें उठाने का। अल्लाह ने उनके लिए तो हुक्म दिया ही दिया, अल्लाह ने मर्दों को जो हुक्म दिया ना पर्दे का, सूरह नूर सूरह नंबर 24 की आयत नंबर 30 में अल्लाह मर्दों को हुक्म देते हैं, उनका पर्दा क्या है मालूम है?
اللہ نے مردوں کو حکم دیا کہ تم اپنی نظروں کو نیچے رکھو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. اس کے فوری بعد اللہ تعالیٰ تمام مسلمان عورتوں کو پردے کا حکم دیتے ہوئے کہتے ہیں تم اپنی نظروں کو نیچی رکھو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو اور اپنی زینت کو ظاہر مت کرو. مردوں کو نہیں بولے اللہ تم اپنی زینت کو ظاہر مت کرو، بلکہ عورتوں کو بولے اپنی زینت کو ظاہر مت کرو، اپنے سینوں پہ اوڑھنیاں ڈالا کرو. اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے، میرا حکم نہیں ہے. اللہ حکم دیتے ہیں، اللہ اکبر، اور ہم کھلی بغاوت کرتی ہم اللہ کی. خود دعوت دیتی ہے مردوں کو زنا کی، اور جب وہ آتے ہیں تو پھر ولولہ مچاتی ہے. بدلو میری بہنوں، اب بدلو. اگر نہیں بدلو گی نا، نہ یہ دنیا کی رہو گی نہ آخرت کی رہو گی. یاد رکھنا، دونوں جہانوں میں ذلت کے سوا، بے غیرتی کے سوا کوئی چیز تم کو ملنے والی نہیں ہے. ذلت، رسوائی، بے غیرتی، بے عزتی، اس کے علاوہ اور کوئی چیز تم کو ملنے والی نہیں ہے. یہ تیسرے قسم کے لوگ، تیسرے قسم کے لوگ جو معلوم ہے پردہ کرنا ہے، برقع پہنتی ہے، جیسے اللہ نے حکم دیا ان کو ویسا نہیں پہنتی. کتنا خطرناک مطلب ہے دیکھو یہ برقعوں پہ ڈیزائن کا. آپ کو معلوم ہے یہ یہود اور نصارہ جو ہمارے دشمن ہیں، ان لوگوں کی یہ سازش ہے مسلمان عورت برقع پہننا، مگر ویسا نہیں پہننا جیسا اللہ حکم دیا، ویسا پہننا جیسا وہ چاہتے ہیں. اسی لیے ہم جا کے ڈیمانڈ کرتی ہیں نا. میری گزارش ہے میری بہنوں آپ تمام سے، اگر آپ کا شوہر، اگر آپ کا باپ، اگر آپ کا کوئی بھائی یا آپ کی اولاد میں سے کوئی بھی اگر برقعوں کا کاروبار کرتے ہیں، برقعوں کی دکانیں ہیں، تو میری گزارش ہے ان سے کہو کہ وہ ایسے برقعے نہ لائیں جس سے بے پردگی پیدا ہو. وہ ان کی دنیا گزر جائے گی، آخرت میں ان کو اللہ کو جواب دینا پڑے گا. لیکن وہ بھی بیچارے ہیں نا، اب پیٹ کے مارے ہیں، بیچارے ہیں. عورتیں ڈیمانڈ کرتی ہیں اسی لیے تو لاتے ہیں. عورتیں ڈیمانڈ نہیں کریں گی تو وہ کیوں لائیں گے؟ لہذا ڈیمانڈ ایسے پردوں کا کرو جو چوتھی قسم کی عورتیں ہیں. کون ہے چوتھی قسم کی عورتیں؟ وہ عورتیں جو اللہ کا جیسا حکم ہے نا، ویسے وہی حکم پر اسی طریقے سے وہ پردہ کرتی، پردہ ایسا کرتی ہے جیسا اللہ نے حکم دیا، چاہے لوگ کچھ بھی کہے، چاہے لوگ ان کو ذلیل کرے. آج مکمل ڈھیلا ڈالا سادہ برقع پہننے والوں کو کیا بولتے؟ ارے انہیں کہاں سے اٹھ کے ہوئی کی بولتے نہیں، اپنی گلی کی نہیں دکھ رہی انہیں، اپنے محلے کی نہیں دکھ رہی انہیں، بیکورڈ ہے کہتے انہیں، بیکورڈ، پیچھے کے کب کے زمانے کی، نانی دادی کے زمانے کی آ گئی انہیں اٹھ کے بولتے. لیکن یہی عورتیں جنتی عورتیں ہیں، ایمان والی عورتیں ہیں. دنیا میں تو ان کو ذلیل سمجھ رہی ہو، وہ ہمیشہ کی زندگی میں وہ عزت والیاں، عزت والیاں. میری بہنوں، پردہ ویسے کرو جیسے ہماری صحابیات نے کیا. صحابیات کیسا کیا پردہ معلوم ہے؟ سنو، اب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے جب اللہ سبحانہ و تعالی نے پردے کی آیت نازل کی تو صحابیات جہاں تھی، جہاں کہیں تھی، وہاں سے واپس اپنے گھر جانا بھی مناسب نہیں سمجھا. جو چیز ان کو ملی اس سے اپنے جسم کو ڈھانک لیا. ایک اور روایت میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے اللہ رحم کرے انصار کی عورتوں پر، مدینے کی ان صحابیات پر اللہ رحم کرے، وہ اللہ کے حکم پردے پر ایسا عمل کرتی تھی اور اپنے اوپر چادروں کو ایسے لٹکاتی تھی، اور جب چادریں بڑی بڑی ہوتی تھی نا
उन चादरों को पकड़ने की वजह से आहिस्ता आहिस्ता चलती थी, जैसे कि गोया उनके सर पर कोई कव्वा बैठा हुआ। पर्दे का मकसद क्या है? आपकी जीनत छुप जाए, आप की जो खूबसूरती है वो छुप जाए, अल्लाह का हुक्म है। और हम जो बुरखा पहन रहे हैं वो क्या है? अंदर को सभी मैला वैला कैसा भी फट्टा पुराना ड्रेस डाल लो, ऊपर क्या करो? ड्रेस 100 का पहनो, 200 का पहनो, कैसा भी पहनो, बुरका कते मॉडर्न पहनना, स्टेटस मालूम होता कते उससे स्टेटस। बुरका देख के क्या बोलेंगे लोग, इतने अच्छे कपड़े पहनती ना गे तू, औरतें बोलती ऐसी, तुम इतने अच्छे कपड़े पहनते, थोड़ा बुरका अच्छा पहने तो क्या होता कते? बुरके का मकसद ही है तुम्हारी जीनत को छुपाए, जैसे हमारे अंसार की औरतें छुपाया करती थी। चादर को ऐसे लटकाती अपने ऊपर, सिर्फ एक आंख से देखती, सिर्फ एक आंख से, और अंदर से अपने हाथ से ऐसे पकड़ लेती, हाथ भी नहीं बताती। आज हम क्या करते, क्या करते हैं? हाथों में नए नए किस्म के अंगूठियां होना, हमको हाथों में ब्रेसलेट होना, डिजाइन होना, नाखूनों पर मेहंदी होना, और जिसको मेहंदी पसंद नहीं है नाखूनों की उनको नील पॉलिश होना, ये किसके लिए है? पहले वो जवाब दो मुझे। अंगूठियां जीनत है नहीं है? जवाब दो, है नहीं है? कई को पहन रहे अंगूठियां खूबसूरती के लिए, आपके हाथ की खूबसूरती वो बढ़ाता है, यही उसका मकसद है। मेहंदी क्यों डालते मेहंदी, बोलो, हाथ खूबसूरत दिखे ना, जवाब दो मुझे, नहीं तो मैं आगे नहीं बढ़ूंगी। फिर बहुत अहम उनवान है ये, बहुत छोटी छोटी चीजें गिना रही हूं मैं जो हमारी जिंदगी में है, जिसको हम नहीं समझते कि ये गुनाह है। इस्लाम आपको मेहंदी डालने से नहीं रोकता, मेहंदी डाल के गैर महरम के सामने ये नंगा हाथ बताने से मना करता है इस्लाम। मेहंदी डालना पसंद है, नाखून को मेहंदी लगाना पसंद है, अगर पसंद है तो जब बाहर निकलती हो ना तो हैंड ग्लोव्स पहनो, दस्ताने पहनो। वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना, तुम अपनी जीनत को जाहिर मत करो, अल्लाह का हुक्म है। मुकम्मल पर्दा, मुकम्मल पर्दा, ऊपर से नीचे तक पर्दा करना है। दुकान पर अगर हम जाएंगे सादे बुरखे के लिए तो सबसे पहले चैलेंज के साथ बोल रही हूं मैं ये बात, चैलेंज के साथ, जब उसको कहेंगे ना अंकल हमको सादा बुरखा होना, एकदम सबसे पहले उन्हें आपको ऊपर से नीचे तक देखता, आप ये दौर के अम्मा, किसको होना, आपकी दादी को होना, आपके नानी को होना, आपकी बेटी को होना, किसको होना? सादा बुरखा बुढ़ियों का है रहता, अब वो नहीं चल रहा वो बुरखा, बोलते नहीं बोलते, बोलो। बुराई इतनी आम हो गई, बुराई सस्ती हो गई, सस्ती, और नेकी महंगी हो गई। डिजाइन के बुरखे सस्ते नहीं है, बोलो, है नहीं है? सस्ते है सादे बुरखों के मुकाबले में। अगर आप उनको जाके बोलेंगे ना सादा बुरखा चाहिए तो वो ये बोलेंगे सादा बुरखा चाहिए, कपड़ा लो, ऑर्डर दो, तो वो आपके लिए आता। आपको सादे बुरखे नहीं मिलते, बोलते हो, गौर करो कितनी बुराई आम हो गई, नहीं हमारे घरों में आ गई, हमारी जिंदगियों में आ गई, हमारे खून की रग रग में आ गई, रग रग में, जैसा खून बह रहा ना रगों में वैसी आ गई आज बुराइयां। पर्दा करो, चौथी किस्म की औरतें भरो, जो मुकम्मल पर्दा करती है। आपको ये नहीं देखना है लोग क्या कहते, लोग आ गए खोने में,
अल्लाह क्या कहता है, मेरा रब क्या कहता है, मेरा रब क्या कहता है, मेरा रब ने मुझे क्या हुक्म दिया, और क्या हो गया। आज के अगर हम माहौल पर नजर डालते ना, हमारे आइडियल कौन बन गए जी बोलो, हमारा नमूना कौन बन गए, हमारी साहबियत है। अब साहबियत अगर हमारा नमूना होती तो हमारे आज बुरखों का हाल ये नहीं होता, हमारी इज्जतें इस तरह नहीं उछाली जाती। आज हमारी रोल मॉडल है जहन्नम के कीड़े, नंगे नाच गाने वाले जानी औरतें, हीरोइंस, फिल्म एक्टर्स, सीरियलों में काम करने वाली, अपने जिस्मों को बेचने वाली गंदी औरतें, यह है आज हमारी रोल मॉडल। हम उनके जैसा बनना पसंद करती है, उनके जैसा दिखना पसंद करती है, उनके जैसा स्टाइल लेना पसंद करती है, स्टाइल वैसा रहना। नहीं है ये चीजें बोलिए मुझे, सिर्फ शादियों पर नजर डालिए हमारी, हमारे जो शादियां होती है ना उसमें नजर डालिए, आपको साहबियत का उस्वा मिलता है या ये गंदी औरतों का उस्वा मिलता है, देख लीजिए आप क्या होता है हमारी शादियों में। हाँ, सबसे पहले तो मुझे ये बताओ, हमारे जो शादियों में वीडियोग्राफी करने वाला, वीडियो शूट करने वाला जो मर्द आता है ना, मुझे बोलो वो तुम्हारा शौहर है, तुम्हारा बाप है, तुम्हारा बेटा है, तुम्हारा भाई है, उसके सामने खड़े होकर अपने सत्र के हिस्सों को दिखाते हुए, बेशर्मी की हद और दलदल में जाते हुए वीडियो ले रही है आज हमारी मुसलमान माएं और बहनें। आज मुसलमानों की जो शादियां है ना, गैर मुसलमान तो छोड़ ही दो, वो तो काफिर है, काफिर का ठिकाना सिवाय जहन्नम के और कुछ नहीं है। तुम मुसलमान औरतें हो, तुम मुसलमान हो, मुसलमान अपने आप को मुसलमान कहती हो तो सुनो, इस दलदल में हो तो अपने आप को बचा लो। क्या है आज हमारे पास निजाम शादियों का, एक थोड़े बाला इधर से आते, थोड़े बाला पीछे से सामने आते, अस्तिना बास्कु रहते नहीं, पेट दिख रहा, पीठ दिख रही, कमर दिख रही, नऊज बिल्लाह, अल्लाह रहम करे अल्लाह ऐसी औरतों पर। और आते कौन, हर शादी में औरतें क्यों जाती जी, शादी में गए तो अपने बेटे को बेटी देखने का है, शादी में गए तो बच्चियां मिल जाते, देखो रिश्ता देखना है बेटे के लिए तो शादियों में ढूंढते नहीं, शादियों में जाते इसीलिए। आज कोई तो भी खूबसूरत अच्छी बच्ची दिखी, अरे देखो देखो बच्ची किसके घर की है कि मालूम करो, नहीं होता आज। बच्चियां वो जानी औरतों की तरह जब बनती है ना, तो जानी मर्द भी उसके अंदर आते हैं। फिर जानी किसको बोलते मालूम है ना, जिना करने वाले। मैं ये चीज इसीलिए खुल के बोल रही हूं मेरी बहनों, क्योंकि आज हमारी माएं और बहनें इसकी दलदल में फंस चुकी है, दिल रोता है जब ये चीजें देखते हैं ना, तो तकलीफ होती है हमारी मुसलमान बहनें, मुसलमान माएं, मुसलमान है। आज उसकी दुनिया गुजर जाएगी, कल आखिरत में वो बर्बाद हो जाएगी, आखिरत में बर्बाद हो जाएगी, और जब आखिरत में बर्बाद हो जाएगी ना, सिवाय जहन्नम के चलने के उसके जिस्म पर और कोई चीज राहत देने वाली नहीं होगी। तुम अपने जिस्म को गैर महरम ये जानी मर्दों को दिखाती हो तो कैसे जलोगी जहन्नम की आग में, कैसे जलाओगी अपने जिस्मों को। ये सत्र है तुम्हारा, छुपाने वाली चीज है ये तुम्हारी, तुम्हारे सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक तुम सत्र हो। तुम सिर्फ अपने महरम को सिवाय शौहर को छोड़ के
اپنے باپ کو یا جتنے محرمات ہیں ان کو اپنا چہرہ اور اپنے ہاتھ کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں بتا سکتی. وہاں شادیوں میں تو پورے غیر محرم مرد ہوتے ہیں نا. ساڑیوں میں ہماری مائیں اور بہنیں پیٹ اور پیٹ بتاتی ہے ستر کی چیز. ماں بھی اپنے بیٹے کو پیٹ اور پیٹ نہیں بتا سکتی, یاد رکھنا. سترے جب تک اس کا جسم وہ جو بتا رہی ہے دکھ رہا ہے, جب تک جہنم کی آگ اس کو نہیں چھوئے گی نا وہ جنت میں نہیں جا سکتی, یاد رکھنا. وہ جنت میں نہیں جا سکتی. ستر جو ہے نا میری بہنوں, عورتوں سے عورتوں کو بھی کرنا ہے پردہ. ایک عورت دوسری عورت کو اپنا پورا جسم نہیں بتا سکتی, مکمل پورا جسم نہیں بتا سکتی, یاد رکھنا. لیکن آج افسوس یہ جو گناہ ہو رہے نا, بے پردگی کی جو حد ہو رہی نا, اس میں یہاں تک آ گیا کہ قوم لوط کا وہ عمل جس کی وجہ سے وہ برباد کر دی گئی, آج وہ عمل پھر ہمارے ماحول اور معاشرے میں ہو رہا ہے. کیا ہے وہ قوم لوط کا عمل؟ کیوں اللہ نے ان کو برباد کر دیا اس قوم کو؟ کیونکہ وہ قوم لوط کے جو مرد تھے وہ مرد مردوں سے زنا کرتے تھے اور عورتیں عورتوں سے زنا کرتی تھی. آج بھی آ چکا ہے یہ. آج مرد مردوں سے زنا کر رہے ہیں, عورتیں عورتوں سے زنا کر رہی ہے. یہ مت سوچو میرے گھر میں نہیں ہے, میرے بازو نہیں ہے, میرے خاندان میں نہیں ہے. نہیں, اٹھاؤ کبھی اٹھاؤ, گوگل پہ دیکھو, آپ سرچ کرو, کئی ایسے ممالک ہیں جس میں یہ قوم لوط کا جو عمل ہے, مرد مردوں سے زنا کریں گے عورت عورتوں سے زنا کرے گی, اس کو قانونی طور پہ اجازت دے دی گئی, کر لو. اور انڈیا میں بھی یہ کوشش چل رہی ہے کہ یہ قانون اپلائی کیا جائے, نافذ کیا جائے, یہ بھی چل رہا ہے. سوچو میری بہنوں آپ, یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہے؟ ہمارے صحیح پردہ نہیں کرنے کی وجہ سے نا. اگر ہم اللہ جیسا حکم دے ویسا عمل کریں گے تو دنیا بھی اچھی آخرت بھی اچھی. یہاں تک آ گیا معاملہ کہ جو عورتیں اگر پردہ کر کے برقع پہن کے اپنے آپ کو چھپا کے دعوت میں جاتی نا, کیا بولتے, ارے کوسے تو بھی باجی ہوں گے مدرسے کے, ایسے ہی ایک بات اب ہمارے ساتھ ہوا. میں اور میری فرینڈ سسٹر سمیا, ہم دونوں جب ایک دعوت میں گئے تھے ہمارے ایک فرینڈ کے, وہاں پر ایسی زانی عورتیں زانی مرد پورے مکمل طور پہ ایک دوسرے سے پورے ملے ہوئے, انہوں ادھر آ رہے انہوں ادھر جا رہے, اونڈی چھوٹی خالی سائڈ میں لٹکی ہوئی ہے کئی لڑکیوں کے, پورے سینے دکھ رہے, پیٹ دکھ رہی, سب دکھ رہی. میں اور میری فرینڈ دونوں نے فیس کور بھی نکالنا مناسب نہیں سمجھا وہاں پر. جب ہم دونوں فیس کور نہیں نکالے نا تو ایک لڑکی آ کے کیا سوال کرتی ہے معلوم ہے؟ ایک لڑکی آ کے ہم لوگوں کو, ہم دونوں کو پوچھتی ہے, باجی آپ کچھ تو مدرسے میں پڑھاتے کیا؟ آپ مدرسے کے باجی ہے؟ میں شوق تھی ان کے وہ الفاظ پر. کیا صرف مدرسے میں پڑھانے والی باجیوں پر فرض پردہ کرنا؟ ہاں, جب انہوں نے سوال پوچھے کتنا آپ اندازہ لگائیے, اسلام مدرسے تک, اسلام پر عمل مدرسے میں پڑھنے والیاں کالج کرنے والیاں نہیں. یہ ماحول بن گیا, یہ سوچ بن گئی. جب انہوں نے مجھ سے یہ کہا تو آنسر یہ تھا, نہیں میں تو کوئی مدرسے میں پڑھانے والی نہیں ہوں, میں تو ایک ڈاکٹر ہوں. کیا آپ ڈاکٹر ہیں پردے میں؟ جی ہاں میں پردے میں ہوں. یہ سوچ ہو گئی آج ماڈرن جو جتنے ہوں گے نا,
जितने हाई पोस्ट पर होंगे ना उनके उतने कपड़े उतर जाएंगे, जो जितनी मॉडर्न उसके उतने कपड़े कम। जो अपने आप को मेंटेन करते ना, मेंटेन, कभी इस्लाम भी कभी दुनिया।